हेलो एवरीवन, हेलो चिल्ड्रंस, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर फाइन। ओके, सो चिल्ड्रंस, इन लास्ट वीडियो वी हैव कंप्लीटेड आवर फर्स्ट चैप्टर, दैट इज द अर्थ एंड आवर सोलर सिस्टम। ओके, सो चिल्ड्रंस, नाउ टुडे वी आर गोइंग टू लर्न द आवर थर्ड चैप्टर, दैट इज द अर्थ एंड इट्स लिविंग वर्ल्ड। ओके, सो चिल्ड्रन, फर्स्ट टेल मी, what is meant by living world? Living world means, what is the meaning of living world? The worlds in which the living organism lie on that land known as living world. Okay, living world means क्या होता है, जहाँ living organism present होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, living world कहते हैं। Okay, so in this chapter we are going to learn the detailed information regarding the living world. Okay, so this is the picture of spheres of the earth. Okay, this is the picture of spheres of the earth. So this is the picture of spheres of the earth. Okay, so the lowermost part is called the lithosphere, means land, the presence of land is known as the lithosphere. जहाँ land present होती है उसे हम क्या कहते हैं, lithosphere. So land के ऊपर क्या क्या present होता है, there is a presence of stone, soil. Okay, so this the part of the land is known as the lithosphere. Okay, then the part of the water, okay, see this part. Okay, so in this, the part of the water is known as hydrosphere. The various types of water bodies present on the land, present on the earth, known as hydrosphere, means it means that the part of the water is known as hydrosphere. जो water का part है, जो the part of water means earth के ऊपर जो जो water का part present है उसे हम क्या कहेंगे, hydrosphere. Okay, and the presence of air is known as atmosphere, means this part is known as atmosphere. Okay, understood? What is meant by atmosphere? Atmosphere means क्या होता है, atmosphere means the presence of air, means it means that the part of air, means जहाँ air present होती है उसे हम क्या कहेंगे, atmospheres. Okay, so this is the three layers of the spheres of the earth. So which is the spheres of the earth? So lithosphere, hydrosphere and atmosphere are the spheres of the earth. Understood? Then the part of atmosphere, the part of hydrosphere and the part of lithosphere are correctively called as biosphere. Okay, जो एटमोस्फियर है और जो हाइड्रोस्फियर है एज वेल एज जो लिथोस्फियर है, इन तीनों को मिला के जो भी पार्ट होता है उसे हम क्या कहेंगे, बायोस्फियर कहेंगे. ओके, सो द लिविंग लाइफ लाई ऑन द अर्थ. ओके, सो विच आर फुलफिल देयर रिक्वायरमेंट्स, so known as biosphere. Okay, atmosphere, hydrosphere और lithosphere को, ये सभी part को मिला के हम क्या बोलेंगे, biosphere. Understood? Okay, then on the कैन यू टेल, क्या आप बता सकते हो, वेयर डू यू गेट वाटर फ्रॉम, हमें पानी कहाँ से मिलता है. देन सेकेंड क्वेश्चन पूछा है, वेयर डू वी ले द फाउंडेशन ऑफ बिल्डिंग, हम बिल्डिंग्स कहाँ पर बनाते हैं. देन थर्ड क्वेश्चन इज दैट वॉट नीड डू वी मीट थ्रू ब्रीथिंग, हम ब्रीथिंग
कहाँ से करते हैं? ओके, फ्रॉम वेयर, फोर्थ क्वेश्चन, फ्रॉम वेयर डज द अर्थ गेट लाइट एंड हीट? हमें अर्थ को लाइट और हीट कहाँ से मिलती है? तो ये सभी क्वेश्चन के आंसर हमें कभी मिलेंगे जब हम ये चैप्टर डिस्कस करेंगे. ओके, सो ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ वी फाइंड लैंड इन सम प्लेसेस एंड वाटर इन अदर प्लेसेस, है कि नहीं? हमें अर्थ के ऊपर कई जगहों पर लैंड दिखती है तो कई जगहों पर वाटर दिखता है तो कभी जगह पर एयर दिखता है. इट मीन्स दैट द वी फाइंड लैंड इन सम प्लेसेस एंड वाटर इन अदर्स. देयर आर लिविंग थिंग्स ऑन लैंड, इन वाटर एंड इन द एयर. देखो, जो अर्थ है, अर्थ के ऊपर क्या क्या है? अर्थ का कुछ पार्ट लैंड के ऊपर भी है, देन वाटर में भी है और एयर में भी है कि नहीं? ओके, दिस स्टेटमेंट इज ट्रू. ओके, द सन इज द काउज ऑफ मैनी नेचुरल प्रोसेसेस ऑन द अर्थ. ओके, सो हमें हीट और लाइट कहाँ से मिलती है? सन से मिलती है. वी गेट हीट एंड लाइट फ्रॉम द सन. ओके, वाटर, लैंड एंड एयर constitute envelopes of the earth, namely the hydrosphere, lithosphere and the atmosphere. So the three spheres of the earth are collectively known as biosphere. Okay, so the biosphere spread in all the other three spheres. So biosphere kaha spread hai? Lithosphere, hydrosphere और atmosphere पर स्प्रेड है. ओके, सो द लिथोस्फीयर एंड द हाइड्रोस्फीयर. ओके, सो व्हेन वी ट्रैवल इन हिली रीजन. ओके, सो सो द अर्थ क्रस्ट इज हार्ड. इट इज मेड अप ऑफ रॉक्स. ओके, जो हमारी अर्थ क्रस्ट है, अर्थ क्रस्ट मीन्स व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ अर्थ क्रस्ट? जो अर्थ के ऊपर का जो हिस्सा होता है उसे हम क्या कहते हैं? अर्थ क्रस्ट. ओके, सो अर्थ क्रस्ट इज हार्ड. अर्थ क्रस्ट कैसे होता है? हार्ड होता है. इट इज़ मेनली मेड अप ऑफ रॉक और अर्थ क्रस्ट रॉक से बना हुआ होता है. ओके, When we travel in hilly region, we see layers of soils and rocks. Okay, along roadside. Okay, जब हम हिली रीजन से ट्रैवल करते हैं तो हमें क्या दिखाई देते हैं? लेयर्स ऑफ सॉइल एज वेल एज रॉक अलॉन्ग साइड. सो हमें जब हम हिली रीजन से जाते हैं, ओके, जब हम हिली रीजन से जाते हैं तब हमें क्या दिखाई देते हैं? जो सॉइल के लेयर्स है और जो रॉक्स है वो हमें दिखाई देते हैं. ओके, एज वेल एज We see grassy expanses of land in some places and only sand in others. तो हमें कहा grassy भी, you know very well, grassy आपके सराउंड में हमें क्या दिखाई देते हैं? Grassy expanses भी दिखाई देते हैं as well as sand भी दिखाई देती है. The land is covered with crops in some places. कई जगहों पे हमें हमारी लैंड क्रॉप से कवर होके दिखती है. वहाँ क्या होते हैं? क्रॉप्स होते हैं. सो व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ क्रॉप्स? क्रॉप्स मीन्स क्या होता है? जो हम फार्मिंग में क्रॉप्स लगाते हैं उसे हम क्या कहते हैं? क्रॉप्स कहते हैं. ओके, सो द लैंड इज कवर्ड विथ क्रॉप्स इन सम प्लेसेस विथ फॉरेस्ट इन अदर. Sometimes
sometimes we get to see the deeper layers of soil into which tree roots uprooted. कई जगहों पर हमें जो trees के root है वो deeply penetrated होके भी दिखते हैं. Okay, so this is the part of lithosphere and hydrosphere. Okay, so what is meant by lithosphere? So the part of land is known as lithosphere, and the part of water present in our earth is known as hydrosphere. Okay, understood? Okay, so आज मैं आपको एक assignment देने वाली हूँ. Okay, so आपको क्या करना है, what is meant by hydrosphere and what is meant by lithosphere. Okay, ये आपको कमेंट करके बताना है. ओके, थैंक यू.